हेलो दोस्तों, मैं हूं अंजलि और आप सभी का स्वागत है अंजलि's किचन में। और आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ बहुत ही देसी मीठा रेसिपी। तो आज की जो रेसिपी है वो है मालपुआ। और इस मालपुआ में बहुत ही कम ऑयल होने वाला है, जो आपको देख करके पता चल ही गया होगा। तो चलिए देख लेते हैं इसकी इंग्रेडिएंट्स। तो मालपुआ बनाते टाइम बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि हमें क्या सामान कितने क्वांटिटी में लेना है। तो मैंने इस चीज़ को बहुत ही सिंपल कर लिया है। जितनी आपने चीनी लेनी है उतना ही आपको मैदा लेना है, उतना ही आपको सूजी लेना है। तो अगर 50 ग्राम ले तो तीनों चीज़ें 50-50 ग्राम ले, और 100 ग्राम ले तो तीनों चीज़ें 100-100 ग्राम ले। बहुत ही परफेक्ट मेजरमेंट है, आप ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल परफेक्ट, फूली और आप चाहे तो क्रिस्पी भी बना सकते हैं मालपुआ। तो यहाँ पर हमने सौंफ डाला है। सौंफ बहुत ही अच्छा फ्लेवर दे देता है। और जो ड्राई फ्रूट्स है उसको मैं इस तरीके से खलबट्टे में क्रश कर लूँगी। ये खलबट्टा दिखने में बहुत ही क्यूट था, तो हम गए थे घूमने पुरी, तो वहाँ से हमने खरीदा था। तो बस इन सभी को डाल करके इस तरीके से क्रश कर लीजिए। आप सोच रहे होंगे कि यार यहाँ पे तो हमने सौंफ भी डाली है और यहाँ पे हमने जो ड्राई फ्रूट है वो भी डाला है, तो ये फूलेगा कैसे? तो आप इनको बिल्कुल बारीक क्रश करके डालेंगे तो ये बिल्कुल आराम से फूलेगा। और यहाँ पे आप सोच रहे होंगे पानी कितना डालना है, तो 1 गिलास पानी काफ़ी है। तो हम टोटल 1 गिलास पानी डाल रहे हैं यहाँ पे। और अगर आपको लगे कि बैटर थोड़ा कम और ज़्यादा लग रहा हो, मोटा पतला, तो थोड़ा पानी आप और भी डाल सकते हैं। वो मैं आपको वीडियो के एंड तक दिखाई दूंगी। तो बस इसको अच्छी तरीके से घोल लीजिए। और अब आपको एक चीज़ का यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना होगा कि यहाँ पे हमने सूजी ऐड की है, तो सूजी को फूलने में थोड़ा टाइम लगता है। तो 10 से 15 मिनट आप सूजी को फूलने दीजिए। और आप देख सकते हैं थिकनेस ऐसी होनी चाहिए। बस अब इसको ढक देंगे। और ढकने के बाद जो थिकनेस होती है ना सूजी की, वो सूजी फूल जाएगी तो पानी ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेगा, तो थोड़ा ज़्यादा थिक हो जाता है। लेकिन फिर भी हम एक बार बैटर को डाल करके कढ़ाई में चेक करते हैं कि कैसी बन रही है। तो अगर गड़बड़ होगी तो थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं कढ़ाई में हम डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। और आप कोशिश कीजिएगा कि जो मालपुआ है ना उसको रिफाइंड ऑयल में तलें, और घी में तलेंगे तो जवाब ही नहीं उसका। बस सरसों के तेल में मत तलिएगा। तो बस यहाँ पर हम बैटर लेंगे करछी के अंदर। तो यहाँ पे लोगों को बैटर को डालने का भी बहुत तरीके होते हैं, तो मैं आपको दिखाऊंगी वो तरीका। तो यहाँ पर मुझे लगा कि कुछ ज़्यादा ही थिक है, तो मैंने थोड़ा सा 1 चम्मच पानी डाला है बस, और इसको मिला लिया है। तो इसको हम पकने देंगे। पकने का भी आपको एक तरीका बताती हूँ कि ये जो पक रहा है ना, तो इसको आप बार छेड़िएगा नहीं तो टूट जाएगा। और टूट जाएगा तो पूरी जो तेल है वो गंदा हो जाएगा। तो इसको आप एक तरफ से पहले अच्छे तरीके से पकने दीजिए और पलट करके देखेंगे तो ये इस तरीके से है। और जो ये पुआ है ये बिल्कुल कड़क और क्रिस्पी बनेगा। इसको भी खाने में एक अलग ही मज़ा होता है। मैं आपको फूला मालपुआ भी अभी बताऊंगी कैसे बनेगा। तो बस यहाँ पर हम इसको निकाल लेते हैं, क्योंकि इसका जो रंग है वो बिल्कुल क्रिस्पी आ गया है। और इसको हम अच्छी तरीके से इस तरीके से दबाएंगे ताकि जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। तो बस लीजिए, हमने सारा तेल निकाल लिया है और इसको हम प्लेट में डाल लेते हैं। तो आपको देख करके लग रहा होगा बहुत ही कम तेल है, और देखिए अच्छी तरीके से बबल्स भी आए हैं। तो बस ऐसे ही हम सभी को बनाते जाएंगे। तो थोड़ा सा पानी ऐड किया था, और अब देखिएगा जो हमारे मालपुए हैं कैसे फूल के बनेंगे। तो अब करछी को इस तरीके से डालेंगे ना मालपुआ में, तो ये बहुत ही सुंदर और एक अच्छा शेप देती है। तो मैं तो हमेशा जब भी बनाती हूँ तो करछी की हेल्प लेती हूँ। तो आप भी लीजिएगा। और देखिए हम किनारों पे इस तरीके से तेल डाल रहे हैं ताकि जो कॉर्नर्स है ना वो बहुत ही क्रिस्पी बन करके तैयार हो जाए और सुंदर सा गोल्डन रंग भी आ जाए। और फूल करके तैयार हो ही गए हैं। बस अब इसको पका लीजिए दोनों तरफ से, और ये गर्मा गर्म लजीज मालपुआ सभी को सर्व कीजिए। और मालपुआ बनाने में आप झिझकिएगा मत, इस तरीके को ट्राई कीजिए और बनाइए। तो लीजिए, हमारा जो मालपुआ है बन करके तैयार है। इसमें जो सूजी है ना वो इसको बहुत ही क्रिस्पी फ्लेवर देता है, तो आप सूजी ज़रूर डालिएगा। तो इस मालपुए को हम दबा लेते हैं। फूल तो गया ही है, लेकिन हमें तेल निकालना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो बस इस तरीके से दबाइए और तेल को अच्छी तरीके से निकाल लीजिए। और अब हम ऐसे ही सारे मालपुए बनाएंगे। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट है कि मालपुआ कैसा बनाना है, तो इस वीडियो को 1-2 बार देखिएगा, आपका डाउट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और कितना ज़्यादा फ्लफ़ी बन करके तैयार हुआ है ये तो आपको दिख ही रहा होगा। तो बस ऐसे ही हम सारे मालपुआ को बना लेते हैं। और हाँ, फ्लेम तो बताना ही भूल गई मैं आपको यहाँ पे फ्लेम मीडियम हॉट रखना है। ज़्यादा आप तेल गरम रखेंगे तो मालपुआ कॉर्नर से जल जाएगा और बीच से फट भी सकता है। तो बस आप इसको मीडियम फ्लेम दीजिए और धीरे धीरे देखिए हमारा जो मालपुआ है अपने आप ही फूल जाएगा। आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये पहले
जो कढ़ाई के तले पे बैठ जाएगा और जैसे ही ये फूल करके पकने शुरू होगा ये अपने आप ही हवा में आ जाएगा, यानी कि जो तेल के सबसे ऊपर लेयर है उस पर। और बस इसको आप इस तरीके से तेल डालिए जैसे भटूरे पे डालते हैं और इसको पका लीजिए। तो सभी मालपुओं को इस तरीके से पकाएं और कोशिश करें कि जो टिप्स मैंने आपको बताए हैं आप उन्हें ट्राई कीजिए और बहुत ही शानदार आपके मालपुए बनकर के तैयार होंगे। और जैसे कि मैंने बताया तीनों की क्वांटिटी सेम रखनी है, आप चाहें तो चीनी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो लीजिए हमारा ये मालपुआ तैयार है और ये बहुत ही कम ऑयली है, बहुत ही कम। मैं आपको प्लेट में दिखाऊंगी ना तो मैंने टिश्यू भी नहीं रखा है और इसमें एक बूंद तेल नहीं आया होगा प्लेट में, मैं आपको दिखा दूंगी ये। तो मेरी जो लास्ट की जब मैं निकालती हूँ मालपुए तो आप ट्रिक देख लीजिए कि मैं कैसे मालपुआ निकालती हूँ। बस इन दोनों को कच्ची को या आप कोई भी चम्मच लीजिए इस तरीके से और दबा दीजिए ताकि सारा ऑयल निकल जाए, क्योंकि ऑयली खाना तो किसी को भी नहीं पसंद, चाहे वो कितना भी टेस्टी बना हो। तो बस यहाँ पर हम निकाल करके प्लेट में रख लेते हैं और लीजिए हमारे सारे मालपुए बन करके तैयार हो गए हैं। और आपको दिख रहा होगा कि बिल्कुल भी ऑयल नहीं है, बिल्कुल ज़ीरो ऑयल है इसमें, क्योंकि बहुत मालपुए ऐसे लगते हैं कि बहुत ही ज़्यादा ऑयली हैं और इसको आप प्रेस करेंगे तो बिल्कुल सही लगेंगे इस तरीके से। और ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता या आप जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद करते हैं उससे गार्निश कर लीजिए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए, क्योंकि मालपुआ खाने का मज़ा गरम गरम में ही है। तो बस वेट मत कीजिए और जाइए बनाइए और मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में लिख करके कि आपको कैसी लगी रेसिपी। तो मिलती हूँ मैं आपसे, और हाँ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय।